राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं आपके पास एक नया सब्जेक्ट लेकर आई हूँ, स्नोरिंग, जिससे हम सब वाकिफ हैं। स्नोरिंग की वजह से दूसरा व्यक्ति भी नहीं सो पाता है। स्नोरिंग में नेजल ब्लॉकेज हो जाती है, नोज में स्वेलिंग हो जाती है, रेडनेस हो जाती है, उसकी वजह से भी परेशानी होती है। तो उसके लिए हम लिम्का माइनर देते हैं और सैमकस देते हैं। काफी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जिससे लाभ प्राप्त किया जा सकता है। अगर कंटिन्यूअसली ली जाए तो स्नोरिंग की समस्या खत्म हो जाती है। थैंक यू। डॉक्टर अंजना गुप्ता, आस्था हेल्थ केयर सेंटर, होम्यो हीलिंग, निमिषा गुप्ता 7205 यूट्यूब चैनल। इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, बेल आइकन दबाइएगा, कमेंट कीजिएगा। थैंक यू।